हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? मैं आपका दोस्त भास्कर आयुर्वेदा से आज फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज का हमारा नुस्खा सूखी खांसी के ऊपर है। जिन लोगों को मलगम या कफ नहीं बनता, गले में ऐसी सूखी ही खांसी बनी रहती है, जिसको हम कुत्ता खांसी के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, इसमें नज़ला जुखाम या बलगम नहीं बनता, परंतु लगातार आपको गले में एक सूखा धसका सा लगा रहता है। इसको हम गले का इन्फेक्शन भी बोल सकते हैं। दोस्तों, इसमें सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो मैं आपको परहेज बताऊं उनसे आप बचें और सही तरीके से बताई हुई दवा का प्रयोग करें। आप इसमें तली भुनी चीज़ें बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। ठंडे पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। ठंडा पानी चाहे कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह हो या फ्रिज का पानी हो, इनका इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, नुस्खा बताने से पहले आप लोगों से मेरा निवेदन है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों, चलते हैं आज के नुस्खे पर। आपको लेनी है छोटी पीपल 20 ग्राम, दूसरे नंबर पर छोटी इलायची 20 ग्राम, तीसरे नंबर पर दालचीनी 20 ग्राम और इसमें आपको 50 ग्राम गोले का बरूदा जो आपने घर पर ही कद्दूकस किया हुआ हो। बाजारी गोले का बरूदा नहीं लेना, क्योंकि उसका तेल निकला हुआ होता है। इसको स्वयं आपको घर पर ही बरूदा तैयार करना होगा। इन चारों सामग्रियों को आपस में मिलाकर एक एक चम्मच सुबह दोपहर शाम निवाए पानी से इस्तेमाल करें। आप देखेंगे दोस्तों कि मात्र 2 दिन में ही आपका सूखा धसका गायब हो गया, जैसे कि गधे के सर से सींग। दूसरे नंबर पर दोस्तों, आप नारियल का तेल भी एक एक चम्मच सुबह और शाम पी सकते हैं। यदि आप नारियल का तेल नहीं पी सकते तो आधी चम्मच देसी घी भी पी सकते हैं। इससे गले में तरावट पैदा होगी और धसका आपको नहीं बनेगा। तो दोस्तों, चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में। नमस्कार मित्रों।